जी आज करने वाले हम लोग एक अनबॉक्सिंग। इस बॉक्स को मैं पहले से ही खोल चुका हूँ जब ये आया था, तो वैसा ही का वैसा मैंने जमा लिया। और अब चलिए इसकी री अनबॉक्सिंग करते हैं। मुझे तो पता ही है, अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें क्या क्या सामान आया है। तो सबसे पहले अपन सबसे छोटे पैकेट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ है एक मोटर ड्राइवर। तो ये मोटर ड्राइवर इसी मोटर को चलाएगा जो इस बॉक्स में रखी है। तो ये है हमारा L2908N मोटर ड्राइवर जो हमने मंगाया है। इसको मैं अभी अगले प्रोजेक्ट में यूज़ करूँगा, और ये मोटर और जो व्हील्स आपको दिख रहे हैं वो भी इसी में यूज़ होंगे इसी के साथ। और हमारा आर्डिनो यूनो रहेगा। तो आप भी मंगा लीजिए, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर आपको वो प्रोजेक्ट अच्छा लगे। और अगर आपको ये चाहिए है तो सबसे कम रेट वाली लिंक मैंने ढूंढ के रखी है, तो आप जा सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और चेक कर लीजिए। अब अपन लोग व्हील्स देख लेते हैं। तो व्हील्स भी मैंने फ़्लिपकार्ट से ही मंगाए हैं। सारी चीज़ें फ़्लिपकार्ट से ही इसलिए एक बॉक्स में आई हैं। तो व्हील्स भी बहुत बेहतरीन क्वालिटी के हैं। कम से कम 5-6 किलो का लोड तो ले ही लेंगे। मतलब आप अगर कोई मॉन्स्टर ट्रक भी बनाएंगे इन व्हील से तो आराम से बन जाएगा। तो अगर आपको कोई ऐसा प्रोजेक्ट बनाना है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा लोड देना है, या फिर कोई रोबोट बनाना है, तो उसके नीचे ये लगाने हैं, तो आप इन व्हील्स को मंगा सकते हैं। बहुत ही सस्ते हैं। अकेले 200 रुपीज़ के 4 व्हील्स हैं, यानी 50 रुपये का एक व्हील। सस्ता ही है। आपके शहर में अगर नहीं मिलता तो आपके लिए तो सस्ता ही है। और अब हमारी मेन चीज़ गियर मोटर जो कंट्रोल होगी और इन व्हील्स को चलाएगी। तो यहाँ अभी मैंने सिर्फ 2 ही मंगाई हैं कि चेक करने। बाकी मैं 2 और मंगाऊंगा अभी, अगर ये अच्छी लगी तो। वैसे देखने में ये बहुत अच्छी लग रही है और मैंने इनको चेक भी कर लिया है। तो बहुत बेहतरीन क्वालिटी की मोटर है और पूरी मेटल की है, और इनका टॉर्क बहुत ज़्यादा है। तो ये 300 RPM की DC 12 वोल्ट मोटर है। और इनसे हम लोग हैंड चार्ज भी बना सकते हैं। मतलब आप घुमाने पे बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है, तो आप मतलब इससे बहुत सारे प्रोजेक्ट बना सकते हैं। यही नहीं कि आप इससे बस पहिए घुमा सकते हो, वो कहना नहीं है। अकेले पहियों घुमाने के अलावा आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो इस मोटर से। और ये कहीं भी अटैच हो सकती है। इस बोल्ट कहेंगे इसको, तो बोल्ट के ज़रिए कहीं भी अटैच हो सकती है। तो आप मंगा लीजिए इसको भी। ये भी बहुत सस्ती मोटर है। और लास्ट में मैंने ये कुछ पॉप वाली पन्नियाँ मंगाई थी कि मैं आपको दिखा सकूं कि इनसे कैसे खेला जा सकता है। तो इतना मज़ा आज के लिए काफ़ी होगा शायद।